ਸਰਕਾਰ ਬਹੁਤ ਹੀ ਵਧੀਆ ਵਿਜ਼ਨ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਸਿਹਤ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ ਇਸੇ ਸਦਕਾ ਪੰਜਾਬ ਸਰਕਾਰ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਦੇ ਲਈ ਪ੍ਰਾਇਮਰੀ ਅਧਿਆਪਕਾਂ ਨੂੰ ਜੋ ਮੌਕਾ ਦੇ ਰਹੀ ਹੈ ਉਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੈਂ ਜੁਆਇਫੁਲ ਲਰਨਿੰਗ ਅਤੇ ਸਕਿਲਫੁਲ ਲਰਨਿੰਗ ਅਤੇ ਨਵੀਆਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਟੈਕਨੀਕਸ ਨੂੰ ਸਿੱਖ ਕੇ ਆਈ ਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਉੱਥੇ ਦਿੱਤਾ ਗਿਆ ਪ੍ਰੋਜੈਕਟ ਸੀਜ਼ਨਸ ਜੋ ਕਿ ਅਸੀਂ ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਸਿੱਖਿਆ ਮਾਹਿਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਡਿਸਕਸ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰੈਜੈਂਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਕੇ ਆਏ ਸੀ ਉਸ ਨੂੰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਲਾਗੂ ਕੀਤਾ ਪਲੇਵੇ ਮੈਥਡਸ ਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਸੀਜ਼ਨ ਦੇ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗਸ ਸਾਰੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਆਂ ਕਰਾਈਆਂ ਤੇ ਉਹ ਜੋ ਸਿਸਟਮ ਉੱਥੇ ਚੱਲਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਤਰੀਕੇ ਦੇ ਨਾਲ ਉੱਥੇ ਪੜਾਇਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਅਧਿਆਪਕ ਉੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਾਲ ਬਿਹੇਵ ਕਰਦੇ ਆ ਉਹ ਸੇਮ ਟੈਕਨੀਕਸ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਸਕੂਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆ ਕੇ ਇੰਪਲੀਮੈਂਟ ਕੀਤੀਆਂ ਤੇ ਮੈਨੂੰ ਵੀ ਉਹੀ ਰਿਜ਼ਲਟ ਮਿਲਨੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਏ ਸਾਡੇ ਟੀਚਰ ਗੁਰਪ੍ਰੀਤ ਕੋਰ ਮੈਮ ਫਿਨਲੈਂਡ ਤੋਂ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਸਨ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜੋ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਦੱਸਿਆ ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੀਆਂ ਐਕਟੀਵਿਟੀਆਂ ਕਰਾਈਆਂ ਬੱਚੇ ਦੀ ਆਪਣੀ ਜਿਹੜੀ ਕ੍ਰੀਏਟੀਵਿਟੀ ਹੈ ਉਹਨੂੰ ਵੀ ਬਾਹਰ ਆਉਣ ਦਾ ਮੌਕਾ ਮਿਲਿਆ ਜਦੋਂ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਵਧੂਗਾ ਤਾਂ ਹੋਰ ਬੱਚੇ ਇਨਸਪਾਇਰ ਹੋਣਗੇ ਪੇਰੈਂਟਸ ਇਨਸਪਾਇਰ ਹੋਣਗੇ ਯਸੀ ਆਪਣੇ ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਇੱਥੇ ਲਾਈਏ ਸਾਡੇ ਇੱਥੇ ਟੀਚਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਤੋਂ ਘੱਟ ਉਹ ਇੰਟਰਨੈਸ਼ਨਲ ਟ੍ਰੇਨਿੰਗ ਪ੍ਰਾਪਤ ਕਰਦੇ सब पार्टियां के लोग सब उम्मीदवार आप अपनी आज कंपेन शुरू करेंगे अमृतसर जिले में बहुत धक्केशाही हो रही है इसलिए हमने इलेक्शन ना लड़ने का फैसला किया है बाइकट किया तो मेरा उनको चैलेंज है कि वो बताए कहां धक्का हुआ एक राजा सासी में झगड़ा हुआ राजा शासी में जिस दिन नॉमिनेशन थे उस दिन भी झगड़ा हुआ एक कांग्रेसी सरपंच के सिर में सट लगी वो पिंडी से के लोग आपको इतने लड़ पे ये अलावा पूरे जिले में कोई झगड़ा नहीं हुआ कोई पुलिस ने कहीं कोई धक्केशाही नहीं की मैंने ये ही चैलेंज किया कि बताओ कहां तक के चाहिए अटारी में कहा हुई ये बताओ राजस्थान सी में बिंदी और खाले केस को छोड़ के जो कांग्रेस के गुंडा गुंडा गुंडे गिरोह ने की है उसको छोड़ के राजा सरसी में क्या हुआ बताओ बस असल बात यह है कि कांग्रेस के, के पल्ले कुछ नहीं है कांग्रेस की जो आपसी फुट है इनके गांव तक तड़े बने हुए हैं और इनकी अगुवाई में कोई आदमी इलेक्शन नहीं लड़ना चाहता इनकी इतनी फुट है अपनी हार को देखते हुए कांग्रेस के लीडर जो है वो इलेक्शन से भाग गए उनके पहले कुछ नहीं था आज आज जो की है, आपने देखा कि पंजाब में ब्लाक समिति और जिला परिषद की इलेक्शन हो रही है उसका जो पहला पड़ा था कल कंप्लीट हो गया आज से कंपेन शुरू होने जा रही है सब पार्टियां के लोग सब उम्मीदवार आप अपनी आज कंपेन शुरू करेंगे चौदह तारीख को वोटिंग डाली जाएगी और सतारह तारीख को इसकी गिनती होगी और बीते कल अमृतसर के कांग्रेसियों ने एक पीसी की थी उन्होंने बोला था कि अमृतसर जिले में बहुत धक्केशाही हो रही है इसलिए हमने इलेक्शन ना लड़ने का फैसला किया है बाईकट किया अमृतसर जिले में मैंने आपको पहले बताया कि रूरल एरिया में बाबा वकाला जंडियाला मजिठा अटारी राजा सासी अनाला जे सारे हल्के पड़ते तो मेरा उनको चैलेंज है कि वो बताए कहां धक्का हुआ एक राजा सासी में झगड़ा हुआ राजा सासी में जिस नोमिनेशन थे उस दिन भी झगड़ा हुआ एक कांग्रेसी सरपंच के सिर में सट लगी वो पिंडी सैदा के लोग आपको लड़ पे और परसों फिर पिंडी सैदा में वही लोग लड़े और कांग्रेसियों ने हमारा जो जिला परिषद का कैंडिडेट था लखविंदर सिंह लखा उसको एक समिति का में खड़ा था और चार साथी उनके बाकी थे टोटल पांच लोगों को जिस ढंग से जख्मी किया जिस ढंग पे गोली चलाई उनको अर्वाती थे से बढ़ाया गया वो सब लोग अमनदीप हॉस्पिटल में दाखिला इसके अलावा पूरे जिले में कोई झगड़ा नहीं हुआ कोई पुलिस ने कहीं कोई नहीं की कुछ नहीं किया जे लोग बोल रहे हैं कि हुई है मैंने ये चैलेंज किया कि बताओ कहा अटारी में कहा हुई ये बताओ राजा में और केस को छोड़ के जो कांग्रेस के गुंडा गुंडा, गुंडा गुंडे गुंडेगरो ने किया उसको छोड़ के राजा सासी में क्या हुआ बताओ अजनारा में क्या हुआ झगड़ा हुआ पुलिस ने किसी को किया बताओ मजीठा में क्या हुआ झंडियाला और बाबा बकाले में क्या हुआ कुछ नहीं है बस असल बात यह है कि कांग्रेस के पल्ले कुछ नहीं है कांग्रेस की जो आपसी फुट है इनके गांव तक तड़े बने हुए हैं और इनकी अगवाई में कोई आदमी इलेक्शन नहीं लड़ना चाहता इनकी इतनी फुट है इनके पांच पांच मुख्यमंत्री होने के कारण नीचे तक कांग्रेस का बहुत बुरा हाल है तो इसलिए अपनी हार को देखते हुए कांग्रेस के लीडर जो है वो इलेक्शन से भाग गए उनके पले कुछ नहीं था वो असल मतलब तो चोन भोन लड़नी नहीं चाहते उनको पता है कि जो हाल हमारा तरन तर इलेक्शन में हुआ है वो इस इलेक्शन में भी होगा और अब जो टाइम आ गया कि माजे के लोगों ने जो तय कर लिया कि कांग्रेस मजे की धरती पे खत्म हो गई है इसका कोई वजूद नहीं है ना इसकी अगुवाई में कोई लेक्चर लड़ना चाहता है ना इनके कुछ पल्ले हैं और मैं पंजाबियों को ये बेनती करना चाहता हूँ पूरे पंजाब में और अमृतसर जिले में चौदह तरीक को वोटिंग हो रही है सब लोग अपने जाके वोटा डालें और सतारह तारीख को इसका रिजल्ट आएगा अपनी मर्जी के जो भी अमीदवार है उनको चुने हम अपने उम्मीदवारों के लिए जो पौने चार साल में हमने किया था वो सारा विकास का मॉडल जो है वो लोगों के सामने पेश करेंगे वो लोगों को बताएंगे कि हमने जो काम किया है मान साहब की सरकार ने जो काम किया तो हमें इसकी वोट डाले जे मैं बेनती कर रहा हूं दे। तो देखो जो हमारी बहन है नवजोत कौर सिद्धू जो उन्होंने कल बयान दिया है वो बयान जो शब्द करता है कि देश में कांग्रेस सबसे बड़ी करप्ट पार्टी है और जिस पार्टी में चेहरा बनने के लिए जीत तो वक्री बात है चेहरा बनने के लिए 500 करोड़ रुपया मंगा जा रहा डिमांड की जा रही है तो आप देख ले कि उस पार्टी का क्या हाल होगा और उन्होंने एक बात और की पंजाब में पांच पांच मुख्यमंत्री तुरे तो फिरते हैं तो पार्टी का इतना बुरा हाल है इतनी फुट है कि पार्टी का कुछ नहीं बनेगा वही चीज ब्लॉक समिति और जिला परिषद में नजर आ रही है कई को बाजवे का आदमी है कई को सुखी दावे का है कोई औजले का है कोई फलाने का है कोई डीगड़े का है कोई चंदी का है तो ये जो पांच पांच मुख्यमंत्री तुरे फिरते हैं पंजाब इनके एजेंडे में नहीं है ना कांग्रेस ही इनके एजेंडे में इनके एजेंडे में हम, इनकी कुर्सी है कि कैसे ना कैसे वो हमें कुर्सी मिल जाए और वो जो कुर्सी की भूख है उसने पंजाब का बहुत नुकसान किया और कांग्रेस पार्टी को खत्म कर दिया